नाजरीन, हमारा नाम डॉक्टर सलीम शहजाद है। हम शिकागो में रहते हैं, यहीं प्रैक्टिस करते हैं। तो आज हम जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉमन बीमारी के मुतालिक बात करेंगे, जिसे कॉमन कोल्ड कहते हैं, जिसमें नज़ला, खांसी, बुखार भी कहते हैं। तो ख़ास तौर पे हम बच्चों के मुतालिक बात करेंगे कि ये ऐसी बीमारी है जो वायरसेस से फैलती है। एडिनो वायरस, राइनो वायरस, एको वायरस और कोरोना वायरस जैसे वायरसेस जो हैं इस इन्फेक्शन को कॉज करते हैं। बहुत ही कम लेवल पे 5 to 10 to 15% चांसेस होते हैं कि अगर बैक्टीरिया भी इसको इन्फेक्शन को कॉज करें, लेकिन आमतौर पे 90% ऑफ टाइम के करीब जो है वायरल इन्फेक्शन होते हैं। इसको याद रखना बहुत ज़रूरी है। सिम्टम्स क्या होते हैं जो इस बीमारी में होते हैं? तो इसमें आपको नज़ला हो सकता है, ज़ुकाम हो सकता है, सोर थ्रोट हो सकती है, बच्चों को जो है वो बुखार हो सकता है और बच्चे जो है रोना, बच्चे फंसी हो जाते हैं और आमतौर पे वो चूँकि सही तरह पे बतला नहीं सकते तो थोड़ा उनको जो है समझने में मुश्किल लगती है और स्पेशली माएँ जो हैं वो जल्दी परेशान हो जाती हैं। अब इसमें देखना हमें यह है कि बच्चों में जो है ये इन्फेक्शन अगर आप इसको ट्रीट कर लें तो तकरीबन हफ्ता 8 दिन के अंदर जो है ये सिम्टम्स आपको कंट्रोल हो जाते हैं। लेकिन अगर आप इसको इन्फेक्शन को जाने दें तो ये खुद ब खुद भी सही हो जाता है, लेकिन तकरीबन 20-25 दिन लग जाते हैं। तो इसलिए आमतौर पे हमें फ़िक्र होती है बच्चों की कि जो अगर इनको देख लिया जाए, दिखा लिया जाए और इनको जो है अगर कोई हेल्प की जा सके तो उसके ज़रिए इनकी सिम्टम्स को जो है वो कम किया जा सके। अब हमने देखना है कि फैलता कैसे है। तो आमतौर पे ये वायरसेस जो हैं वो नज़ले से फैलते हैं या खांसी से फैलते हैं या सलाइवा या थूक जो होता है उससे फैलते हैं। आमतौर पे देखा गया है कि बच्चे एक दूसरे के साथ खेल रहे होते हैं, इंटरमिंगल कर रहे होते हैं। छोटे बच्चे अगर इन्फेंट्स होते हैं, महीने भर से कम हैं, तो उसमें जो है हर कोई आ रहा है उनके करीब, उनको प्यार कर रहा है, उनको गोद में ले रहा है, तो उससे जो है ये इन्फेक्शन ट्रांसफ़र होने के चांसेस होते हैं। अब इसमें यह है कि हम इसको अगर हम ट्रीट करते हैं तो उससे हम असल में क्या कर रहे होते हैं? तो हमारा मकसद ये होता है ट्रीट करने का कि उसके सिम्टम्स का ड्यूरेशन, अगर उसको जैसे हमने बताया कि ट्रीट ना करें तो 20-25 दिन भी लग सकते हैं, तो उसको कम करके आप तकरीबन 1 हफ्ते के अंदर उन सिम्टम्स को जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं। इसी तरह जो है उनकी इंटेंसिटी का बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, बहुत ज़्यादा नज़ला बह रहा है और बहुत ज़्यादा ज़ुकाम हो रहा है या फीवर हो रहा है, तो उसकी ड्यूरेशन भी जो है वो कम कर सकते हैं और यही मकसद होता है ट्रीटमेंट का। इसमें देखा ये गया है कि इसको आप किस तरह प्रिवेंट करते हैं। तो प्रिवेंशन का यह है कि अगर कोई बीमार है तो वो दूसरों से अपने आप को दूर रखे। कोई शख्स भी बीमार है, कॉमन सेंस है कि वो बच्चों से भी दूर रहें, बड़ों से भी दूर रहें। इसके अलावा जो है अपना हाथों का बहुत ख्याल रखें कि अगर हाथों को जितना साफ रखें, क्योंकि हमें अंदाज़ा नहीं होता कि हम कितनी दफ़ा आप नाक को हाथ लगा रहे होते हैं, मुँह को हाथ लगा रहे होते हैं, और जो उस सूरत हाल के अंदर ये वायरसेस जो है हमारे हाथों में आ रहे होते हैं और जब हम किसी से बच्चों से खेल रहे होते हैं या उनके करीब जाते हैं या उनको उठाते हैं तो उनमें हम एक्चुअली ये पास कर रहे होते हैं। तो हमें ज़रूरी है कि बहुत ज़्यादा कोशिश करें। कहा जाता है कि तकरीबन 20 सेकंड्स तक अगर अपने हाथ धोएं साबुन से और पानी से, कोई भी साबुन जो है उससे आप धो सकते हैं। एंटीबैक्टीरियल हो तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन आमतौर पर साबुन और पानी अगर 20 सेकंड से अच्छी तरह सामने से, पीछे से और अंगूठा और इस तरह जो है और उंगलियों के एजेस अगर आप इस तरह कर रहे हैं जब हाथ धोएं, तो उससे ये होता है कि इन्फेक्शंस जो है उसके लगने के, उसके फैलने के जो है चांसेस ज़रूर होते हैं। इसी तरह जो है बाद सैनिटाइज़र होते हैं, आप अपना भी सैनिटाइज़र बना सकते हैं, जैसे डिटॉल वगैरह जो है वो पानी के अंदर मिक्स करके उसको रखें और इसको अगर हाथ में स्प्रे करते रहें बाथरूम यूज़ करने के बाद, खाना खाने के बाद या दूसरी चीज़ों से, कंप्यूटर पे माउस यूज़ करना, दूसरी तमाम चीज़ें, इन तमाम चीज़ों से फैलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो उसको आप इस्तेमाल करके मुसलसल अपने हाथों को आप साफ़ कर सकते हैं। अब इसमें हमने देखना है ये है कि वो क्या चीज़ें हैं कि जिनको बरुए कार लेके, जिनके इस्तेमाल से जो है हम इन बीमारियों से बच सकते हैं। तो उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है उसको हम आइबुप्रोफेन या पैरासीटामोल कहते हैं। ये ऐसी दवाइयाँ हैं कि जिनसे कम से कम आपका सोर थ्रोट, फीवर, बॉडी एक्स, तो जितने भी दर्द हैं और जितने भी बुखार हैं, इनमें ये 2 दवाएं इस्तेमाल होती हैं। आइबुप्रोफेन इज लिटिल बेटर। मोट्रिन जो है या ब्रूफेन जिसे हम कहते हैं, उसकी जो है इफादियत पैरासीटामोल के मुकाबले में ज़्यादा है, तो हम उसको इस्तेमाल करके इन सिम्टम्स को अपने आप बचा सकते हैं। इसी तरह अब देखिए बच्चों में एज इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो आमतौर पर कहा जाता है कि 2 साल से पहले फॉर श्योर कोई भी खांसी, नज़ले वगैरह की दवाई इस्तेमाल ना करें।
बड़ा आसान होता है कि हम फार्मेसी के पास जाते हैं, उनसे बोलते हैं कि जी नज़ले की दवाई दे दें, या हमें नज़र आ रही होती है शॉप में कि जी ये नज़ले के लिए, खांसी के लिए, बच्चों के लिए, तो यकीन करें कि उसके नुकसानात ज़्यादा हैं और उसके फ़ायदे इतने नहीं है, बल्कि बाज़ औक़ात बच्चों में अमवात भी जो है इन मेडिसिन के इस्तेमाल से होती हैं। तो 2 साल से पहले कोई दवाई नहीं है। अब 2 साल से पहले कोई दवाई नहीं है तो हम उनका क्या करें? तो देखें, आमतौर पर जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव चीज़ होती है वो है नेज़ल स्प्रे या नेज़ल ड्रॉप्स। ये सेलिन के, जिसको आप वाटर कहते हैं, इसके सेलिन या वाटर के ड्रॉप्स होते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, इनको स्प्रे कर सकते हैं या इनको ड्रॉप कर सकते हैं। उसके बाद जो है आप सक्शन यूज़ कर लें, जैसे बल्ब सक्शन आता है या दूसरा सक्शन आता है, तो उनमें बच्चों को जो है आपने स्प्रे किया, वो नाक में थोड़ा पानी गया, उससे आपने सक्शन करके उसको निकाल लिया। दिन में 6 दफ़ा 8 दफ़ा अगर करें तो नज़ला जो बन रहा है, एक जो कि बाहर भी आता है, इसी तरह वो पीछे भी जा सकता है। जब पीछे जाता है, स्पेशली बच्चे लेटे हुए होते हैं, तो वो गले में जाता है और गले से फिर जो है वो लंग्स में जाने की कोशिश करता है, तो बच्चों को खांसी आती है और परेशानी लगती है। तो अगर आप मुसलसल जो है 3-3 4-4 घंटे से वो स्प्रे करके और उसके सक्शन करते रहें, तो जितनी भी सिक्रीशंस डेवलप हो रही हैं वो निकलती रहेंगी। और फिर जैसे हमने बताया कि वायरसेस अपने ओन पर जो है हफ्ते 10 दिन के अंदर चले जाते हैं, तो वो उसमें जो है आसानी हो जाएगी। इसी तरह 2 साल के अलावा 2 साल के से ज़्यादा उम्र के बच्चों में जो है आप 2 चीज़ यूज़ कर सकते हैं, उसको एसिटाइलसिस्टीन कहते हैं। अगर आप कॉफ मेडिसिन में जाएं, उसको सर्च करें और देखें, तो आपको पाकिस्तान के हिसाब से नाम मिल जाएगा कि किस मेडिसिन के अंदर एसिटाइलसिस्टीन है। तो एसिटाइलसिस्टीन एक ऐसी दवाई है जिसकी वजह से कॉफ को रिलीफ होती है, कॉफ का फ़ायदा होती है, लेकिन याद रखें कि 2 साल से कम के बच्चे में इस्तेमाल नहीं करने। इसी तरह जो है इप्राट्रोपियम जो है वो नेज़ल स्प्रे या नेज़ल ड्रॉप्स की शक्ल में आता है, उसको भी आप जो है कॉफ के लिए और जो है रनी नोज़ के लिए जो इस्तेमाल कर सकते हैं। बस उसका ये होता है कि थोड़े साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। उसमें आपको ये रखना है कि अगर आप वाटर नेज़ल स्प्रे के साथ इस्तेमाल करते रहें तो उससे अंदर की जो है लाइनिंग वो खुश्क नहीं रहेगी, वो थोड़ी सी जो है वो वेट रहेगी। तो जब आप इप्राट्रोपियम यूज़ करेंगे, जिसका साइड इफ़ेक्ट है कि वो ड्राइनेस कॉज कर सकता है, क्योंकि ज़्यादा ड्राइनेस की वजह से जो है फिर नाक से ब्लीडिंग भी हो सकती है। तो इसलिए कोशिश करें कि उसका इस्तेमाल जो है वो ऐसी सूरत हाल में रखें कि जिसमें ड्राइनेस ज़्यादा ना हो। दूसरा एक चीज़ और जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो सर्दियों के ज़माने में हम कोशिश करते हैं कि घर को गर्म रखें। जब घर गर्म रहता है उसकी वजह से एयर अंदर जो हवा है वो भी गर्म रहती है, तो जब हम सांस लेते हैं तो उसके ज़रिए जो हमारी लाइनिंग्स जो होती हैं वो ड्राई हो जाती हैं, और उसकी वजह से भी जो है फिर ड्राइनेस के साथ इस तरह की दवाइयाँ इस्तेमाल करने से आपको ब्लीडिंग हो सकता है। तो कोशिश करें कि घर के अंदर ह्यूमिडिफायर हो या वेपराइज़र हो कि वो पानी इसमें से मुसलसल रात में निकल रहा हो, ताकि जो है वो अंदर की हवा जो है वो बहुत ज़्यादा ड्राई ना हो। चेस्ट बाम वगैरह यूज़ करते हैं। बाम में ये होता है बाज़ औक़ात उसमें मैंथॉल होता है, कैम्फर होता है, तो उसके अप्लाई करने की वजह से ये होता है कि रात के वक्त बच्चों को उसके इन्हेलेशन की वजह से ज़ुकाम में आसानी आती है, और उसके अलावा जो है जिसकी वजह से बच्चे अच्छा सो सकते हैं, और जो कंजेशन जो है और कॉफ जो है वो उसको हेल्प कर सकते हैं। नाज़रीन, इसके अलावा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो हनी का इस्तेमाल है, असल या उसको जो है शहद जो से हम कहते हैं। तो शहद जो है साइंटिफिक रिसर्च में शहद इज़ एज गुड एज एनी कॉफ मेडिसिन। जिस तरह कोई भी कॉफ मेडिसिन यूज़ करते हैं, इसी तरह आप शहद को भी इसे इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दिन में अगर एक दफ़ा भी यूज़ करते हैं, स्पेशली एट नाइट टाइम, तो इट्स वेरी बेनिफिशियल। एज वाइज इस तरह कहा जाता है कि बच्चा अगर 2 से 5 साल का है तो उसको आधा चमचा दें, अगर जो है वो 6 साल से 11 साल का है तो 1 चमचा रात में दे सकते हैं, या 12 साल से 18 साल में है तो जो है उसको आप 2 चमचे भी दे सकते हैं। लेकिन शहद जो है आमतौर पे बहुत ही बग़ैर किसी साइड इफ़ेक्ट्स की तौर पे दवाई के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं, तो हम दिन में भी दे सकते हैं। और आमतौर पे देखा गया है कि गर्म पानी के साथ अगर आप दें तो उसमें जो है ज़्यादा उसमें आसानी होती है। तो इसके अलावा जो ज़रूरी चीज़ है, हमें ये देखना है कि हम क्या चीज़ें अवॉइड करें। कि बाज़ वक़्त हम जाते हैं, हमारी एक्सपेक्टेशन ये होता है कि डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर एंटीबायोटिक्स देगा, बच्चा सही हो जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया कि 85 to 90% ऑफ टाइम ये सिर्फ वायरसेस हैं, एंटीबायोटिक का कोई काम नहीं है। इनफैक्ट अगर आप एंटीबायोटिक देंगे तो एंटीबायोटिक जो अच्छे बैक्टीरिया जिसमें जो है वो आपको ख़राब बैक्टीरिया से लड़के उनको कंट्रोल कर रहे होते हैं, आप उनको भी किल कर देंगे तो ख़राब बैक्टीरिया का चांस लग जाएगा कि वो इन्फेक्शन करें। दूसरा, बार बार एंटीबायोटिक्स लेने से बच्चों में जो है वो रेजिस्टेंस डेवलप हो जाती है, जिसकी वजह से फिर जब ज़रूरत होती है
एंटीबायोटिक्स की, तो उसमें आम एंटीबायोटिक्स काम नहीं करती हैं, आपको जो है स्ट्रॉन्ग एंटीबायोटिक्स देनी पड़ती हैं, जिसकी वजह से उसके साइड इफेक्ट्स भी ज़्यादा होते हैं। तो जब डॉक्टर के पास जाएं तो एक्सपेक्ट ना करें, ना उनको प्रेशराइज करें जी एंटीबायोटिक्स दें, हम उसी के लिए आए हैं आपके पास। दूसरा ये है कि स्टेरॉइड्स के इस्तेमाल इसमें कोई फ़ायदेमंद नहीं है। वायरल डिजीज़ के अंदर देखा गया, स्टडीज़ की गई हैं कि स्टेरॉइड स्प्रे हो या स्टेरॉइड पिल्स या शरबत हो, उसका जो है कोई काम नहीं है, तो उसकी कोशिश करें कि उसको अवॉइड करें। तो नाजरीन, इस तरह इन चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए आप जो हैं कम से कम 5 दिन से 7 दिन तक बच्चों को घर में जो है मोट्रिन या ब्रूफिन या जो है पैरासीटामोल और इसी तरह जो आपको शहद और दूसरी दवाएं बताई, अगर उसको इस्तेमाल आप शुरू में करें तो आमतौर पर बच्चों में सिम्टम्स जो है ग्रेजुअली वक्त के साथ साथ जो है वो बेहतर होना शुरू हो जाते हैं। इसका मतलब है आप वेट कर सकते हैं, आप देख सकते हैं, लेकिन आप सारी कोशिश कर रहे हैं, 2-3 दिन के अंदर आप देख रहे हैं कि सिम्टम्स मुसलसल ख़राब होते जा रहे हैं, तो यकीनन फिर डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी है। इसके साथ साथ ज़रूरी करें, मतलब कोशिश करें कि बच्चा जो है आराम भी कर रहा हो, बच्चे की खुराक भी सही हो। आमतौर पर देखा गया है, कहा जाता है कि आप पानी खूब पिएं, लेकिन बच्चों में ऐसा नहीं है। बच्चों में बहुत ज़्यादा पानी देने की वजह से उनका, क्योंकि बॉडी में ब्लड का अमाउंट कम होता है, तो अगर आप बहुत ज़्यादा पानी देंगे तो वो ब्लड जो है डाइल्यूट हो जाता है, जिसके अपने कॉम्प्लिकेशन होते हैं। तो उम्मीद है कि इस इन्फॉर्मेशन के साथ जो है बच्चों की निगहदाश्त, बच्चों की बीमारियों के वक्त जो है इस्तेमाल करके उनको जो है बेहतरी की तरफ ले जा सकते हैं, और आपका एंजाइटी लेवल भी बेहतर हो सकता है, और जो है आपको डॉक्टर के पास ले जाने के लिए रश करने की ज़रूरत नहीं है। शुक्रिया नाजरीन, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करें, ताकि आपको मज़ीद इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहे। शुक्रिया।